हेलो दोस्तों, हमारे चैनल बेबी हेल्थ टिप्स पर आपका स्वागत है। इस पर हम आपको बेबी के स्वास्थ्य संबंधित होने वाली बीमारियों को दूर करने के बारे में आयुर्वेदिक टिप्स बताएंगे, जिसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आज हम बेबी की खांसी को दूर करने के बारे में बताएंगे। इसके लिए आपको 1 चम्मच शहद, 2 बूंद अदरक का रस चाहिए। इसे अब हल्का सा गर्म करें और बेबी को दें। उसको दिन में 2 बार देना है। इससे आपके बेबी की खांसी और कफ बिल्कुल ठीक हो जाएगी।